आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आए हैं हम उत्तरांचल, जिला हरिद्वार, ग्राम चुड़ियाला में मेरे भाई नीरज त्यागी का फार्म है। तो भाई के फार्म पर आने के बाद बड़ी खुशी महसूस हुई और मैं यहाँ देखूंगा और आप सभी को दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तो नीरज त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। धन्यवाद जी, आपका भी धन्यवाद। आज बहुत दिन के बाद आपके फार्म के दर्शन करने हम चले ही आए। तो सबसे पहले आप ये बताओ कि जैसे इतने दिन से और पूरी मेहनत और लगन के साथ आप इस काम में लगे हुए हैं, तो मतलब कैसा महसूस होता है? आपने देश में भी विदेश में भी हर जगह नौकरी की है, अच्छे बुरे सब तरह के माहौल को देखा। तो आज ये प्राकृतिक जगह में यहाँ मैं जहाँ तक मेरी नज़र जा रही है, मैं देख रहा हूँ कि कोई भी मकान नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल खेतों के बीच में प्राकृतिक जगह पे आपका फार्म है। तो यहाँ रह के कैसा महसूस करते हैं? जो आदमी विदेश में एसी गाड़ियों में और एसी ऑफिस में रहा हो, उसे यहाँ कैसा लगता है? देखो जी, आगे बढ़ने के लिए तो कुछ ना कुछ करना पड़ता है जी। नौकरी तो एक ऐसी है, उसमें फिक्स है जी, उसमें ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं कर पाता आदमी। लेकिन किसी ने अगर आगे का सोच रखा है तो उसके लिए तो स्टेप लेना पड़ेगा। मैं भी जो है 1.5 लाख की नौकरी छोड़ के जब आया हूँ जी, ठीक है जी। अब ये अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया है आने के बाद ही। अब हमारा सेट हो गया बढ़िया, हमें एक्सपीरियंस हो गया। हम 11 मादाओं से हमने स्टार्ट करा था ये। अच्छा। और आज हमारे पास जो है 73 हैं। अच्छा, 73 बच्चे हो गए हमारे पास जी, प्लस 11 वो मादा हैं जी, ठीक है जी। तो हम अब इसको जो है पूरे को बढ़ाएंगे अपने से। हमने अपने फार्म पे तैयार कराया था हम पूरा। अच्छा, तो जैसा है नीरज भाई साहब, ये बताएं कि इसमें जो लागत लगी स्ट्रक्चर में और जो अदर खर्चों में, वो आपकी लागत कितनी है? और वो डिफाइन करके बताएं जरा कि वो कैसे कैसे आपने इसमें खर्चा किया है। देखो जी, मेरी जो इसकी फार्म की फिलहाल जो कंस्ट्रक्शन किया हुआ है ये करीब 1 बीघा है। 1 बीघा जमीन। अच्छा, 1 बीघा जमीन। हाँ जी, जिसमें 2 कमरे। ये बीघा 5 बीघे या 7 बीघे? ये 7 बीघे जी। 7 बीघे का बीघा है। हाँ जी, ठीक। तो इसमें जो है करीब मेरे 10 लाख रुपए करीब तो कंस्ट्रक्शन में आ गया खर्चा। अच्छा, 10 लाख रुपए इसके जो है कंस्ट्रक्शन का हाँ खर्चा जी। 2 कमरे हैं, फिर बीच में 30 फुट जगह है ताकि गाड़ी और माल आवे तो अंदर अपने आके कुछ भी करो। वर्किंग एरिया बोलते हैं। वर्किंग एरिया है, गोदाम है, कमरा है, बाथरूम अभी जो अंडर कंस्ट्रक्शन है कुछ। हाँ जी, अभी वो रह रहा थोड़ा सा। हाँ, किचन वगैरह भी बना रहे हैं आप। हाँ, तरीके से मतलब बिल्कुल जी। जब यहाँ रहेंगे, देखो अपना कहाँ पैसा लगा रखा, तो फिर तो सब चीज देखना। हाँ, यहीं पे करना पड़ेगा। बिल्कुल जी। अच्छा, तो और उसके बाद और खर्चा जो बाकी जो है इनका बस जानवर लेके आए जी हम। जानवरों का कितना खर्चा रहा? जानवर आ गए जी हमारे 2 लाख रुपए में। अच्छा, 2 लाख रुपए की जानवर। सेकंड टाइम के लाए थे जी हम। हाँ जी, सेकंड टाइम की मादा। अच्छा, सेकंड टाइम की मादा लाए थे। हाँ जी। तो ये 2 लाख रुपए का खर्चा आपका जो है जानवर का हो गया। और प्लस जब से अब तक इनका खाने का खर्चा है, फीड का खर्चा। हाँ जी, फीड पे। तो ये देखो जी, रॉयल ग्रीन चल रही है शुरू से ही हमारी। अच्छा, रॉयल ग्रीन। हाँ जी, इसमें जो है 5-6 तरह की फीड आती है। अच्छा अच्छा। जो बच्चे वाली मादा है, जिनके नीचे बच्चे हैं जी, उनकी अलग फीड है। जो खाली मादा हैं उनकी अलग फीड है जी। फिर बच्चों की 4 स्टेप की है। अच्छा, अलग अलग हैं उसमें? अलग अलग है उसमें भी। बिल्कुल बिल्कुल। और जी बड़े बच्चों की अलग हैं, सांड की अलग है जी। तो इसमें जो है 6-7 उस चीज का जो है ध्यान रखना पड़ता है कि हाँ, किसको क्या देना है, किसको क्या देना है, यही चीज है इसमें। ये नहीं है कि ये जब से आपने फार्म की ओपनिंग करी, जब बच्चे आ गए जिस दिन से, वो कौन सी तारीख थी? हमने स्टार्ट करा था जी 26 फरवरी में। अच्छा, 26 फरवरी। 26 फरवरी में हमने जो है जानवर डाल दिए थे जी। ठीक है जी। तो जब से और अब तक की जो फूड कॉस्ट है जी, वो कितनी हो गई है? ये 2.25 लाख का खा गए जी अब तक ये। अच्छा, 2.25 लाख का फीड जो है ये खा चुके हैं। हाँ जी। तो जैसा कि आपकी फर्स्ट जनरेशन है, मैं देख रहा हूँ इधर ये है, तो वो कितने टाइम की हो गई है? ये हमारे 4.5 महीने के हो गए जी। तो 4.5 महीने में 5 महीना पूरा होने को है। तो इस 5 महीने में कितना वेट गेन किया है इन्होंने? अभी इसमें कुछ बच्चे तो जो हैं
5 महीने के हो गए, कुछ 4.5 के हैं, कुछ 4 के हैं। हाँ। मतलब सभी एक साथ नहीं भी आई ना, तो अलग अलग स्टेज में। तो जो बिल्कुल फर्स्ट टाइम के हैं वो कितना वेट है? वो 50 प्लस पार कर गए जी। 50 पार कर गए। हाँ जी। अच्छा अच्छा। तो और अब जैसे मान लिया ये तो फर्स्ट जनरेशन है आपकी, और अब दोबारा से आपकी जो मादा है पहली वो, हाँ जी, ये भी वो सब प्रेग्नेंट है? सब प्रेग्नेंट है जी। अब ब्यानी शुरू कर देंगे, और ये देखो दूसरे में ब्यानी शुरू हो हाँ, जाएगी? लटकनी शुरू हो गई है ये। बिल्कुल बिल्कुल, वो दिखाई दे रही हाँ हैं, देखने से ही पता लग रहा है कि ये सभी अब जो जल्दी ब्याना शुरू हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं नीरज भाई साहब, जैसे अब ये काम शुरू हो गया तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे आप इसमें पूरी तरह घुल गए हैं। बिल्कुल जी। देखो जी, जब तक इस काम में घुलेंगे नहीं ना, तब तक कुछ नहीं। मैं उसके ऊपर भी नहीं हूँ नौकर के, मुझे सब पता है क्या करना है कैसे करना है। मैं बिल्कुल नहीं है, जिसने ये सोच लिया वो ना करे प्लीज इस काम। देखो मेन बात क्या है, कोई भी बिजनेस है उसमें तन मन और धन लगता है। बिल्कुल कुल मतलब जो और अदर बिजनेस है, जो कोई भी बिजनेस आप करोगे तो तन मन धन 3 चीज ही लगती हैं, लेकिन ये पिग फार्म इसमें 4 चीज लगती हैं, तन मन धन, और जो है आपका जो मान सम्मान है वो मान सम्मान भी दांव पे लगा दिया। बिल्कुल जी। क्योंकि लोग कैसे कैसे कहते हैं, एक आध किसी की आप बात बताएंगे कि जो इस बारे में जी तुम इतना बड़ा बड़ा कारों में घूम रहे हो और ये काम मिला, मगर भाई तुमको नहीं पता इस चीज के बारे में। वहां जाके फिर जो यहाँ पे आ गए तो मतलब वो कैसे कैसे वो आदमी, लोग कहते हैं मान सम्मान भी दांव पे लगा हुआ होता है। अगर आदमी मान सम्मान भी दांव पे लगाने के बाद में अगर फेल हो जाए तो बहुत बुरी बात। हाँ जी, इसीलिए मैं कह रहा हूँ जो भी, इसीलिए पिग फार्म कभी फेल नहीं होते। नहीं जी, क्योंकि तन मन धन को तो छोड़ देगा आदमी, लेकिन अपना मान सम्मान नहीं दिया। अगर छोड़ दिया तो वहीं गड़बड़ हो जाएगी। इस बिजनेस का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि ये कभी फेल ही नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें मान सम्मान दांव पे लगा हुआ है। इसमें आमदन कम हो सकती है, फेल नहीं हो सकता। फेल होने का कारण यह है कि अगर आप ध्यान नहीं दे रहे, अपने मजे से कहीं बैठे हो जी और आपने छोड़ रखा ऊपर कि भाई और कर रहे हैं नौकर चाकर, नहीं ऐसे नहीं चलता। पार्ट टाइम जॉब नहीं है। आज तक मैं बताऊं जितने भी लोग हैं या कमेंट आते हैं वीडियो पे, वो सब कहते हैं कि जी त्यागी जी आपने अभी कोई सेटअप नहीं किया। तो मैं हमेशा यही कहा कि मैंने कि मेरे भाई ने कर रखा है, मेरा और उसमें कोई अंतर नहीं है। तो आज आप व्यूअर्स को ये बताएं कि हम और आप में क्या वो है। हम दोनों भाई भाई हैं, एक ही गांव से हैं और वैसे भी पड़ोसी हैं बिल्कुल। तो किसी भी तरीके का वो बीच में वो नहीं है, डिस्टेंस। हाँ, डिस्टेंस नहीं है और ना ही कोई छुपाव है। हाँ। तो भाई इस बिजनेस में ऐसा अच्छा है या वो है, क्योंकि आज तक बहुत से फार्म विजिट कराए, लेकिन इस फार्म का तो कुछ छुपा हुआ ही नहीं है मुझसे कि कोई चीज़ इसके खर्चे का या किसी भी तरीके का। तो आगे आने वाले टाइम में नीरज भाई साहब, ये आप फार्म को किस ऊंचाइयों तक ले जाना चाहते हैं? मेरा जी टारगेट है 50 फीमेल रखूंगा मैं। अच्छा, 50 फीमेल जो है प्रेग्नेंट के लिए अपने यहाँ जो। हाँ जी, मेरा ये है के लिए पूरा जो है 50 फीमेल मेरी रह जाएंगी इसमें। हाँ ठीक है जी। तो 50 फीमेल के बच्चे हम मुझे तैयार किए। अच्छा, 50 फीमेल से बच्चे लेने हैं? जितने भी बच्चे आएंगे वो तैयार करके बेचने, फैटना ही करके बेचूंगा। अच्छा, वो फैट में बेचने हैं? हाँ जी। तो नीरज भाई साहब, जैसे कि आपने अपने फार्म के लिए सेकंड टाइम की मादा खरीदी जी, तो ये सेकंड टाइम खरीदने का क्या बेनिफिट है और क्या आपको बेनिफिट हुआ इससे? देखिए जी, फर्स्ट टाइम में क्या है, नए फार्मर को थोड़ा सा दिक्कत महसूस होती है जी कि जो पहलवान होती है ब्याती है तो ब्याने के टाइम थोड़ा सा उसको इतना अनुभव नहीं होता सूरी को, तो वो थोड़ा सा ओवर रिएक्ट सा करती है। जी जी। और नए फार्मर को अगर कहीं से सही तरीके से मिल जाए, हाँ, सेकंड टाइम की कोई देने वाला सही आदमी हो और सेकंड टाइम की मिल जाए, तो एक तो उसमें लीटर साइज अच्छा आ जाता है। दूसरा यह है कि जो सेकंड टाइम सूरी ब्याती है वो कुछ मतलब और रिएक्ट नहीं करती है। हाँ, मतलब वो क्योंकि पहले उसकी डिलीवरी हो चुकी होती है, वो थोड़ी आसानी होती है और लीटर साइज भी उसका ज्यादा होता है, बच्चे ज्यादा आते हैं फर्स्ट टाइम। लेकिन ये है कि मिलनी चाहिए, मिल जाए। हाँ, अगर कोई फार्मर दे दे, सही कोई दे दे तब की बात है। लेकिन ऐसा तो कोई पहचान है नहीं इसमें कि भाई ये करेक्ट जो है सेकंड टाइम की है। बिल्कुल। थर्ड की भी हो सकती है, बिल्कुल। फोर्थ की भी हो सकती है। हाँ, बिल्कुल। तो नीरज भाई, इस काम और इस बिजनेस के बारे में आप किसान भाइयों से क्या कहना चाहेंगे? मैं तो यही कहूँगा जी कि अगर आगे निकलना है तो सब चीज़ों को छोड़ के आगे निकलें। दुनिया तो कहती रहती है, दुनिया का तो कहने का काम है जी। जिसको कर गुजरने का
जज्बा लगा हुआ हो तो करेगा जी। बिल्कुल। ठीक है जी। और अगर दुनिया को देखोगे तो कोई किसी के घर में नहीं देता जी रोटी राटी। तो नीरज भाई साहब, ये तो वही बात हुई कि भुला दे डर, हाँ अलग कर। बिल्कुल जी, अलग ही कर रखा जी, चैलेंजिंग एक्सेप्ट कर रखा हमने। बिल्कुल हम चैलेंजिंग जो है एक्सेप्ट करने वाला आदमी है, किसी चीज़ से घबराते नहीं। बिल्कुल बिल्कुल। अभी हमारे पास जो है 73 हमारे पास रेडी हो गए हैं, अगली बार में हमारा फार्म फुल हो जाएगा। हाँ जी। हाँ, दूसरे राउंड में पूरा फुल हो जाएगा। दूसरे राउंड में शुरू हो जाएगा। तो नीरज सर, ये जानकारी देने के लिए किसान भाइयों को आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो किसान साथियों, आपने मेरे भाई का फार्म देखा, कितने अच्छे बच्चे हैं और कितनी अच्छी तरह उन्होंने उसे मेंटेन किया हुआ है। अगर कोई बात आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं और इस फार्म को अपना आशीर्वाद दें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।